आज पुणी गोटे शीत दिनिया नुस्का नहीं कि आसी जाइए पिला बड़ समस्त कि देखो मुझे 2 कप सोरिष तेल जुआणी 2 चामच आउ 8-10टा रसुण ताको अल्प अल्प छेची देछि। एठी पैन गरम करदेली ताधरे मु कौन करी ना 2 कप जाक सोरिष तेल पकईदेवी। किछि समय पर रसुण और जुआणी की पकईकरी स्लो फ्लेम रे एमती गोल्डन हवा जाएंगे ताको फुटई देवी। फुटई देला पर एटा को संपूर्ण भाव में ठंडा करने को रखीदेवी। ठंडा हो गला पर एटा को छाणीदेवी गोटे जार को। यही तेल को आज्ञा एमती गोटे जार रे पूरा रखीदेवे। आ को गरम करें ठंडा तेल को छुआ देहरे मालिश करेंगे प्रत्येक दिन। शीत दिने प्रत्येक दिन पिठी रे छाती रे आ पादरे देखिए छाती रे बिल्कुल भी कफ जमीबनी आ पिला को ठंडा भी विशेष रही आ पिला देखिए निहाती भाव में बहुत रिलीफ पाइबे। जो मानकर कफ श्वास अच्छी से माने एमती निहाती करेंगे प्रत्येक दिन किंतु करेंगे।